गाइस हमारे अनबॉक्स करने वाले मेरी न्यू वॉच। ये आज ही आई है। मैंने पूरा का पूरा पैकेज कर दिया पर मैंने ये अभी तक नहीं देखा है। हाँ चलो लेट्स सी इसके अंदर क्या कैसी है। ओपन था तो ये वॉच है। इसको समझी पंजी इसे हम वापस रखेंगे। इसके अंदर वापस हमें रखनी भी तो है। दिस हाँ कितनी अच्छी है। ये खुलती भी है यहाँ से और टाइम हो रहा भी 11:22। चलो मुझे तो अच्छी वॉच मिल गई है। 3 क्लिक्स भी है। ये मुझे तो अच्छी वॉच मिल गई। अगर आपको मिलेगी तो सेंड करना। बाय।